सो फाइनली गाइज आज हमारे घर पर वाईफाई लगने वाला है, तो इसकी पूरी वीडियो डिटेल में आएंगी कि इसके कनेक्शन कैसे होते हैं और ये कितना कॉस्ट आता है और कैसे राउटर वगैरह होता है और सेटिंग वगैरह इसकी कैसी होती है। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। थैंक यू। गाइस वेलकम टू फराज एक्सपेरिमेंट। तो अब हमारे घर में वाईफाई लगने वाला है और हमारे 1100 सब्सक्राइबर हो चुके हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा प्लीज़, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और ढेर सारे कमेंट कीजिएगा। और इस वीडियो का टारगेट हम रखते हैं 1K, तो पूरा कंप्लीट, छोटा सा है पूरा कंप्लीट कर देगा। आप सबके करते हो, प्लीज़ हमारा भी कर देगा और पूरी वीडियो देखने का और शेयर। और हम अभी टेरिस पे आए हैं, लाइक भी कर दिएगा। अभी हमारा वाईफाई लग रहा है, तो ओके बाय। तो देखिए गाइस, हमारे घर के सामने वाईफाई वाले इंजीनियर आ गए और ये देखो वायर का बंडल जिससे हम वाईफाई के कनेक्शन करेंगे और आपको फुल डिटेल हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएंगी। लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कीजिए। आगे हम अपने टेरिस पे इंस्पेक्शन करने के, हमारी वायर किधर से आने वाली है। देखिए आप यावल का नज़ारा देख सकते हैं। हम लोग टेरिस पे, बच्चों को ज़्यादा खुशी है वाईफाई लगने की और हम अभी वाईफाई लगा रहे हैं। वाईफाई वाले अंकल भी आ चुके हैं और वो टावर से कनेक्शन देने वाले हैं। झूला झूल रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, वो वहाँ से केबल आएंगी हमारी इतनी दूर से। देखते हैं अभी ये भाई कैसे करते हैं हमारा कनेक्शन। वीडियो में बने रहे, हम आपको लास्ट तक बताएंगे हमारा कनेक्शन ऑन होने तक के कि क्या क्या प्रोसेस होता है और कैसे होता है सब। देखिए गाइस, वो सामने हमारी बिल्डिंग दिख रही है, वहाँ से भैया खड़े केबल लेके, वहाँ से केबल जो है यहाँ पर आएंगी ऐसे। देखिए इनकी सी टीम ऐसे वर्क करती है, वहाँ से केबल जला रहे हैं। बहुत मेहनत का काम होता है इनका। इकडे वर येतात 5 मिनिटं 2-3 तू येतो सर्वी वाट राहत होतात लोक, तुला सांगते ना तू इकडे घ्यायची काय। देखिए केबल कैसी होती है। इकडे वय क्या बोल रहा है? कोणी नाही ना काम कर रहा है। आओ गणेश लाओ देखिए फ्रेंड्स, वहाँ से यहाँ तक के आ गई है हमारी केबल। वो भैया खड़े हैं वहाँ पर, ये देखिए इधर से आगे बढ़ेगी।
देखिए गाइस, वहाँ से केबल जो है यहाँ तक आ गई है। यहाँ से अभी आगे बढ़ते हुए देखिए वहाँ पर वो बंदा खड़ा है नीले ब्लू टी शर्ट में, आपको दिख रहा होगा। बहुत मेहनत का काम होता है गाइस इनका ये। वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। एक बंदा उधर खड़ा है, एक मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, दूसरा है, तीसरा यहाँ पर, 2 नीचे, एक ऊपर। इसके इस काम के लिए 5 से 6 बंदों की ज़रूरत पड़ती है। देख सकते हैं आप, बहुत ही मेहनत का काम है ये। अगर देख पा रहे हैं तो देखिए ये लोग कितनी दूर पहुंच गए हैं। ये ब्लू टी शर्ट वाला बंदा यहाँ पर खड़ा है और अब वहाँ से वायर हमारी आगे पहुँच चुकी है। वहाँ पर देखिए बहुत ही मेहनत का काम होता है, तो इनकी मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है। Good. ये वो ऐसे कपलर होते इसके। ये अच्छा है, सेफ जगह लगाए। लेकिन देखिए भाई, घर के अंदर वायर आ गई है अपनी, और ये स्प्लाइसिंग का काम हो रहा है अभी। वायर कनेक्शन का फाइनल एंड पर आ चुका है अपना काम। ये बॉक्स को क्या बोलते हैं? ये वाला जो है वो जेन का बॉक्स है। हाँ, कनेक्शन। हाँ, ये स्प्लाइस करने की मशीन। हेलो, अरे इधर से भाई आ गया।
आपको देखेंगे। ये बैटरी पे चलती है मशीन। हाँ कटिंग है कैसे प्रॉपर है। हाँ नीचे भी जाएंगे, ऊपर भी, आजू बाजू सब। वही मैं पूछा भैया से, हमारा बोले इधर ही लगाओ बोले। पासवर्ड है ना, ये ऑन नहीं है पासवर्ड लिखने ऑन नहीं नहीं तुम्हारे पे हो। नहीं तो अपन वो रखेंगे ना, मैक एड्रेस पे रखेंगे ना उसको। BSNL का कैसा उसकी वेरी होती रहती है, कम ज़्यादा कम ज़्यादा कैसी होती है उसकी, उसका क्लास होने में आया ना। हाँ तो उसकी कम हो जाए। हाँ ना, वो लिमिट रहती है उसमें। हाँ इसमें जैसा जियो का अपना 1.5 GB खत्म होगा, स्लो हो जाता वैसा उसमें 500 GB कुछ ऐसा देते हो। ये अनलिमिटेड अपना, ये अनलिमिटेड है, कितने भी आता लगे वो इतना वापरता कौन हो। वो सब डॉक्टर रावते डॉक्टर, हाँ में चंदन पाटिल, बाहर के डॉक्टर। अभी कितने हो गए टोटल कनेक्शन अपने यावल में? 40-50 तक हो गए। ये मेन प्रोसेस है मतलब उसका वायर जोड़ने का। अभी ये हो गया, अभी ये पैक हो गया ना, हमारा काम खलास हो गया ना। अभी वो हमारा आएगा, उसका काम कर देंगे। राउटर लाइट राउटर बैठा दिए कि तुम्हारा चल, मुझे आगे नहीं आते पावर। तो इसी भी एक ब्लू वायर पे पूरा चलेगा है? हाँ एक ही वायर। विजिबिलिटी चेक होगी। इस पे 4 कनेक्शन और चलेंगे। ये वायर आना आजू बाजू यूट्यूब चैनल है तेरा? चैनल है भाई। और ये बाकी कितने सारे जो वायरस में क्या काम के? फिर अभी भी कम है। बाद में कुछ काम मिल सकता है।
और तुम्हारे लिए नया बंडल लाया हूँ, ज़्यादा खानो। वो जॉइंट के वास्ते इतनी सेफ्टी दिए लोग कनेक्शन क्या बारीक वायर का चढ़ा एक डब्बा लगाना पड़ रहा है। मेन वही है समझो। इस पे ही खेले ना ब्लैक बॉक्स। हो गया इसका काम। स्प्लाइसिंग की मशीन के बिना काम अधूरा है। ये बाहर निकल गया इधर से। वो बाहर रहता है अंदर। हाँ वो अंदर एक बाहर के दोनों में अंदर दोनों बाहर के। ये मशीन कितनी क्या देना स्प्लाइसिंग की? ये 1 लाख का नवी ले रही तुमने तो अच्छा इन्वेस्टमेंट है मतलब ये काम में भी ना। वो रिचार्ज पे कितनी मार्जिन थी फिर तुम्हारी? हाँ दादा रिचार्ज पे भी मार्जिन कितनी रहती? सबसे अपना काम क्या हमारा काम ये हो गया क्या अपना काम खला तो नहीं तो परवड़ता कि नहीं भाई काम में नहीं वो जानते ना हमको हमारा पेमेंट से मतलब रहता बरोबर। हालांकि परवड़ता हूँ जब भी तो कर रहे घर पे रहेगी लग गया नहीं। सभी लोग आज प्राइज एक्सपेरिमेंट तो हमारे 1100 सब्सक्राइबर हो चुके हैं और हमारे पीछे रूम में वाईफाई लगने वाला है। तो गाइस अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक और सब्सक्राइब और बेल आइकन घंटी को ऑल कर देना और कमेंट खूब सारी शेयर करना। बाय बाय। हेलो गाइस वेलकम टू प्राइज एक्सपेरिमेंट। तो आज हमारे 1100 सब्सक्राइबर हो चुके हैं तो इसी खुशी में हम हमारे घर पे वाईफाई लगा रहे हैं और आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट्स भी ढेर सारे दीजिएगा। आप सबका प्यार हमारे साथ जुड़ते रहेगा। ओके बाय। चल एक्शन होगा हेलो गाइस के सब सभी लोग वेलकम बैक टू प्राइज एक्सपेरिमेंट। तो गाइस हमारे 1100 सब्सक्राइबर हो गए इसी की खुशी में हम हमारे पीछे रूम में वाईफाई लगाने हैं सब। आप सबको अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन घंटी को ऑल कर देना और खूब सारे कमेंट
हाय फ्रेंड्स, आप सोच रहे हैं मैंने ये वीडियो क्यों बनाया, तो वेलकम टू फराज एक्सपेरिमेंट। और आज की इस वाली वीडियो में हमारे पीसी रूम में वाईफाई आने वाला है। और वाईफाई हम इसलिए ला रहे हैं क्योंकि हमारे चैनल पे 1100 सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक दीजिए, और इस वीडियो का लाइक एम रहेगा 1K लाइक्स। बहुत छोटा सा लाइक एम है, पूरा कर दीजिए और बेल आइकन कॉल करिए।